गाइस हमारे पास गाड़ी आई है एक पल्सर NS 200 कारपेंटर मॉडल गाड़ी है ये। तो मैं एक बारी आपको स्टार्ट करके सुनाता हूँ गाड़ी की आवाज़ कैसी है। तो आपने इसकी आवाज़ सुन ली गाड़ी की। अब हम खोलने वाले हैं इसके सबसे पहले टैंक और क्लच कवर खोलेंगे और सबसे पहले इसकी टाइमिंग चेंज चेक करेंगे और टेंशनर वगैरह गाइड वगैरह सब कुछ चेक करेंगे क्या क्या चेंज कर रहे हैं हम इस वीडियो में। ये आपको पता लग जाएगा, वीडियो को लास्ट तक देखिए, वीडियो में मज़ा आने वाला है क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है ये। तो इसकी आवाज़ करने वाले हैं साइलेंट। तो सबसे पहले इसका टैंक खोलते हैं और हेड का टॉप खोलने के बाद आपको दिखाते हैं। सो फाइनली गाइज मैंने इसका टैंक वगैरह खोल दिया और टैंक वगैरह खोलने के बाद कुछ इस तरह से आपको हेड का टॉप दिखेगा अंदर की साइड। तो उसके लिए आपको क्या क्या चीज़ें खोलनी पड़ेंगी। आपको इसका टैंक, एयर फिल्टर बॉक्स, यूरो 2 और ऊपर का सारा कवर खोलना है। उसके बाद ही आप यहाँ तक पहुँच पाओगे। तो ये सारा खोलने के बाद जो है अब मैं इसका हेड का टॉप खोलता हूँ और फिर देखता हूँ। और टॉप खोलने के बाद मुझे ये क्लच कवर भी खोलना पड़ेगा इसका। सबसे पहले टॉप खोलता हूँ। सो फाइनली गाइस हमने इसका हेड का जो टॉप वगैरह सारा कुछ खोल दिया, क्लच खोल दिया और यहाँ से आगे रेडिएटर भी खोल दिया। रेडिएटर के पीछे की बात बताएंगे क्यों खोला है, क्योंकि रेडिएटर इस गाड़ी का काफ़ी टाइम से क्लीन नहीं हुआ था और इसका फ़ैन भी काम नहीं कर रहा है। तो मैं भी शायद इसका फ़ैन ख़राब हो गया है, इसलिए हमने रेडिएटर को खोला है। फ़ैन चेक करेंगे इसका सबसे पहले। और अब हेड खोलने की बारी आ गई है। तो ये जो यहाँ से हमारे बोल्ट हैं, यहाँ के सारे सब जितने भी जुड़े हुए पार्ट हैं हेड से सारे मैंने खोल दिए। और इसका काम ईजी नहीं है भाई, नॉर्मली कि आप 10 मिनट में प्लान करो हेड खोलने का, नहीं खुलेगा। काफ़ी भांग धतूरा है इसके अंदर लगा हुआ। तो वो सारी चीज़ें पहले खोलनी पड़ेंगी, उसके बाद इसका हेड खुलेगा। तो सबसे पहले मैं अब इसका हेड ही आपको बाहर निकाल के दिखाता हूँ कि एक्चुअली हम हेड इसका खोल क्यों रहे हैं। पहले बाहर निकाल लेता हूँ फिर आपको दिखा देंगे। सो फाइनली गाइस हमारा हेड ओपन हो गया इस गाड़ी का और ये मैंने हेड भी ओपन कर दिया है और यहाँ रखा है हेड इस गाड़ी का। तो आप देख सकते हैं ये कुछ हेड की हालत है गाड़ी की। तो मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ कि सबसे पहले तो आप इसकी कैम शाफ्ट देखिए। कैम शाफ्ट यहाँ से पूरी कट गई है, शायद आप कैमरे में नज़र ना आ रही हो बट पूरी कट गई है। और इसका एक जो है हमारा जो है क्या बोलते हैं, इसका रॉकर रैम भी पूरा ख़राब हो गया है। एक साइड आप देख सकते हैं ये यहाँ से निकल जा रहा है इस तरह, ये पूरा ख़राब हो गया है। ये जो अंदर का जो शाफ्ट है ना बेरिंग की, ये पूरा ख़राब हो गया। तो हम इसके अंदर रॉकर भी नहीं डालने वाले हैं और हेड सिलेंडर का पैकिंग दोनों चेंज करेंगे। सिलेंडर में कोई काम नहीं करने वाले, हेड का काम करवा रहे हैं। तो इस पार्ट में इतना ही। अगला पार्ट बनाएंगे इसकी प्रॉपर फिटिंग के ऊपर कि इसका हेड और सिलेंडर, मैं इसका सिलेंडर भी बाहर निकालूंगा। हेड और सिलेंडर कैसे इसका फिट करते हैं NS 200 का और टाइमिंग वगैरह कैसे मिलाते हैं, सब कुछ प्रॉपर बताएंगे अगली वाली वीडियो में। तो सो गाइस जैसे ही हमने इस गाड़ी का हेड खोल के देखा और सारा कुछ जब बाहर निकाल के देखा, तो सबसे पहले तो इस गाड़ी का जो रॉकर है, एक हमारा रॉकर जो है टूटा हुआ निकला है। ये उसकी वॉल्स वगैरह पड़ी हैं और ये उसका बेरिंग है। तो रॉकर पूरा ख़राब हो गया, टूट भी गया। और आप देख सकते हैं कि रॉकर टूटने की वजह से उसमें इस तरह के कुछ निशान बन गए और ये निशान बनने के कारण इस रॉकर ने इस गाड़ी की कैम शाफ्ट को भी ख़राब कर दिया। आप ध्यान से देख सकते हैं यहाँ पर, मैं एक बार आपको दिखाता हूँ कैम शाफ्ट। तो कैम शाफ्ट भी कट गई है इसकी, रॉकर भी हमको डालने पड़ेंगे। और जब रॉकर ख़राब हुआ है, फिर कैम शाफ्ट ख़राब हुई है, उसके बाद फिर वाल्व भी ख़राब हुए हैं। अब एक बारी मैं आपको दिखाता हूँ कि ये जो है इनलेट वाले वाल्व हैं इसके दोनों, तो ये तो ठीक है। बट अब मैं आपको एग्जॉस्ट वाला वाल्व दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये कितना कितना हिल रहा है। ये एग्जॉस्ट वाले वाल्व दोनों ख़राब हो गए और इनलेट वाले भी। इनलेट वालों में थोड़ी प्ले है लेकिन इनकी गाइड ज़्यादा ख़राब है। तो पहले हम इसका हेड को रिपेयर कराते हैं, गाइड लगवाते हैं, नए वाल्व डलवाते हैं इसमें और सारा सामान टाइम चेन वगैरह सब कुछ डालेंगे। और गाइस ध्यान रखना, कभी भी आप इस गाड़ी का हेड सिलेंडर खोलें NS का, तो जैसे ही आप सिलेंडर हेड खोलोगे तो सिलेंडर भी नीचे से छूट जाता है। और छूटने के बाद क्या होता है कि नीचे पैकिंग होता है इसमें और पैकिंग फट जाता है। तो गाइस जब भी आप इस गाड़ी का काम करें तो ये पैकिंग हर बारी चेंज कर दें सिलेंडर के खोल के, क्योंकि यहाँ से कूलेंट की सप्लाई होती है। और अगर ये पैकिंग थोड़ा सा भी फटा रह गया और आपने ध्यान नहीं दिया तो यहाँ से कूलेंट लीक होने लगेगा और आपकी सारी मेहनत वेस्ट हो जाएगी। इसलिए इसका विशेष ध्यान रखें।
तो इस वीडियो को करते हैं हम यहीं पर एंड, और आने वाली है इसकी कंप्लीट वीडियो, क्योंकि इसकी फिटिंग के ऊपर प्रॉपर आपको वीडियो देंगे, प्रॉपर समझाएंगे कैसे क्या फिट करना होता है। और सबसे बड़ा मेजर इशू इस गाड़ी के अंदर क्या है वो मैं एक शॉर्ट वीडियो में बताने वाला हूँ। इस कैम शाफ्ट के अंदर एक राज है जिसके पीछे ये गाड़ी में ज़्यादातर प्रॉब्लम होती है, पर ये आवाज़ की प्रॉब्लम नहीं आती। उस केस में क्या होता है कि गाड़ी के अंदर मिसिंग या ऐसी परफॉर्मेंस की कमी हो जाती है। मैं बताता हूँ आपको वो रीज़न क्या है, वो शॉर्ट वीडियो में बताऊँगा मैं आपको। तो इस वीडियो करते हैं ये एंड, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर।